गाइस स्वागत है तो मेरे यूट्यूब चैनल पर और जी किसी इलेक्ट्रॉन लैब पर। गाइस ये मेरे पास तो गाइस ये 32 इंच का तो गाइस ये ओनिडा का एलईडी टीवी आया है। ये ओनिडा का टीवी है। इसके अंदर गाइस प्रॉब्लम क्या है, इसके अंदर लाइट वगैरह आती है, ऑन हो जाता है, आवाज़ आती है, लेकिन गाइस इसके अंदर पिक्चर नहीं आती है। तो गाइस मैं इसका एक बार मैं इसका जो वो है मैं वायर को लगा के दिखा देता हूँ अभी एक बार आपको। तो गाइस देखिए मैंने वायर लगा दी है, यहाँ पर ये इसी ग्रीन लाइट जली। तो गाइस देखिए हल्का सा ओनिडा लिखा आ रहा है। इसमें खाली आवाज़ आ रही है, लेकिन गाइस पिक्चर नहीं आ रही है। तो चलिए गाइस इसको हम खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है, फिर हम इसको बताते हैं आपको। ठीक है गाइस, बस का हम स्टेप बाय स्टेप इसको ठीक करेंगे, हम इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए गाइस हमने इसको खोल लिया है। गाइस जो इसका जो ये मदरबोर्ड है गाइस, ये आप देख सकते हैं, इसका जो मदरबोर्ड है गाइस बिल्कुल ही अलग है। इसका जो नंबर है TP-BST TP-BST 59TPV706 है। तो गाइस आप देख सकते हैं दोस्तों, गाइस इसका जो ये मदरबोर्ड है इसके अंदर ही इसका जो टीकॉन जो सर्किट बोर्ड है गाइस इसके अंदर ही दे रखा है इसके अंदर। ठीक है, अगर गाइस इसका ये कार्ड ख़राब होता है तो हमें ये इसका पूरा ये सेटअप इसका चेंज करना पड़ेगा। ठीक है गाइस, इसलिए दोस्तों ये कार्ड दोस्तों बहुत ही बेकार होते हैं ये वाले कार्ड, इसलिए हमें ये वाले कार्ड कभी नहीं लगाने चाहिए। ठीक है, तो देखिए इसके अंदर कोई टीकॉन बोर्ड भी नहीं है इसके अंदर, इस स्केलर में ये बिल्कुल अलग है। तो चलिएगा इसको हम बिल्कुल भी देरी ना करते हो गाइस, इसको हम अपने टीवी को हम खोल लेते हैं और हम चेक करते हैं। सबसे पहले गाइस इसकी हम बैकलाइट से चेक करेंगे। ये बैकलाइट की वायर है यहाँ पर, ये वाली जो है। तो चलिएगा उसके बैकलाइट की वायर को बैकलाइट हम चेक करते हैं बाहर से ही कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो गाइस देखिए हमने बैकलाइट हमारा टेस्टर हमारा ये है, इसके हम वायर लगा लेते हैं। तो गाइस देखिए इसके अंदर जो हमारी लाइट है गाइस वो लाइट आ चुकी है बैकलाइट टेस्टर में। और गाइस जो हमारी जो बैकलाइट की जो लीड है उसकी है, हम इसको निकाल लेते हैं हम यहाँ से। देखा ये जो लग रही है इसको निकाल लेते हैं हम, ये हमारी बैकलाइट की है। और गाइस हम इसको चेक करते हैं बैकलाइट टेस्टर से। ये दोस्तों हमारी ये लाइट हमारी ख़राब है, सही है। अब गाइस पे दोस्तों वोल्टेज देखना क्या दिखाता है ये। ठीक है, तो गाइस देखिए जो बैकलाइट है ये बिल्कुल वोल्टेज नहीं दिखा रहा है। तो गाइस इसका मतलब गाइस हमारी इसके अंदर जो बैकलाइट है वो ख़राब हो चुकी है। तो चलिए गाइस इसको हम अपने पैन को खोलते हैं और फिर हम चेक करते हैं। ठीक है गाइस, तो गाइस इसको खोलने के गाइस हमें क्या करना पड़ेगा गाइस, हमें यहाँ से दोस्तों ये यहाँ से हमें यहाँ से इसके पूरे ये खोलने पड़ेंगे। ये पूरा पैन यहाँ से खोलना पड़ेगा हमें, यहाँ से ये पूरा पैन हमें यहाँ से पूरा खोलना पड़ेगा। और गाइस सबसे पहले दोस्तों गाइस हम इसके जो स्पीकर हैं वो निकाल लेते हैं, हमें प्रॉब्लम ना करें। ठीक है गाइस, यहाँ से हम यहाँ से ये निकाल कीपैड निकाल लिया हमने। और गाइस इसका गाइस हमारे पत्ता निकालनी है ये वाला। अब गाइस हम पैन को खोलेंगे हम। ठीक है, तो गाइस सबसे पहले हम जो हमारे इसके पेज है उसको सावधानी पूर्वक खोलेंगे छोटे से पेज की सहायता से। इसमें गाइस ये पेज लगे हुए हैं, ये वाले छोटे छोटे पेज है, बड़े बारीक होते हैं। ठीक है, अब गाइस क्योंकि हमारा पैनल है वो यहाँ से ये अलग हो गया है, मतलब यहाँ से ये यहाँ से निकल गया है। ठीक है, अब गाइस इसके जो लोग हैं लोग को निकालेंगे अब धीरे धीरे। इसका IR केबल है, गाइस मैं खोल रहा हूँ। गाइस को आराम से गाइस खोलना है, ये तो हमारा पैन टूट सकता है।
गाइस मैं खोल रहा हूँ उसको बड़े प्यार से। तो गाइस देखिए हमने भून लिया है। फ्रेम हमारा गाइस ये हमारी डिस्प्ले है, देखो हम सही तरीके से ठीक है। इसको मैं निकाल लेता हूँ प्यार से। इसके लिए गाइस हमें एक ऐसा पेपर लेना पड़ेगा सही सा, ये वाला, तब हम निकलेंगे, नहीं तो हमारी डिस्प्ले टूट सकता है। ठीक है, आप एक्सरे भी ले सकते हैं, जो एक्सरे होता है। इसको कैसे करना है, इसको तो यहाँ पे ऐसे रखना है, इसको ऐसे करके ऐसे रखना है इसको, और ऐसे ही घुमा देना। जैसे जो गोंद वगैरह होगी वो उससे कट जाएगी। ठीक है गाइस, अब गाइस मैं इसको डिस्प्ले से निकाल दूँ। देखिए गाइस ये इसकी डिस्प्ले है, हमने निकाल दी है डिस्प्ले। गाइस की ये वो है फिल्म, इसको निकाल लेते हैं सही से हम। देखिए गाइस की ये है फिल्म से निकालेंगे हम ये वाली। ठीक है, तो हमारी देखिए गाइस हमारी जो बैक लाइट है, हमारी बैक लाइट ये निकल चुकी है। ठीक है, तो गाइस ये हमारी बैक लाइट है, आप देख सकते हैं ये पूरी बैक लाइट है। तो चलिए हम इसको अब निकाल लेते हैं, इसको भी हम इसको निकाल लेते हैं। देखिए गाइस फिल्म सीट है इसकी, निकाल लेते हैं। वैसे हम रिफ्लेक्टर सीट करते। तो गाइस देखिए यहाँ पर कितना बड़ा जुगाड़ किया गया है, आप देख सकते हैं इतने सारे यहाँ पे ये तार लगाए गए हैं। ठीक है, मतलब ये बेकार जुगाड़ कर रखा है। तो चलिए हम उस गाइस की हम वो चेक करते हैं इसकी। दोस्तों ये बैकलाइट टेस्ट है, उसके हम चेक करते हैं हम ये। देखिए गाइस इसकी ये वाली ये पट्टी सही है। ठीक है, तो देखिए गाइस ये जो इसकी जो बीच वाली पट्टी है वो ख़राब है इसकी। ठीक है, और ये वाली पट्टी भी दोस्तों ये चल रही है, यानी दोस्तों ये जो ये वाला बल्ब है, ये लास्ट वाला ही बल्ब भी ख़राब है इसका। देख रहे गाइस, तो हम दोस्तों इसके तो गाइस हम दिया राम। तो गाइस ये बैकलाइट है, हम ये वाली बैकलाइट हम डालेंगे इसके अंदर। ठीक है, इसके अंदर डालेंगे इसमें बैकलाइट, उसके हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं क्या है।
तो देखिए गाइस, ये 16 पॉइंट, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। ठीक है, ओके गाइस, तो हम ये गाइस ये 3 लगाएंगे हम इसके अंदर। और गाइस की जो ये 3 हैं गाइस, ये ख़राब हो चुकी हैं। देखिए आप, मैं दिखाता हूँ बस एक बार, देखिए ये वाली फट्टी सही सही है। लेकिन दोस्तों देख रहा इसमें इसमें नीली रोशनी आ रही है। ये बीच वाली दोस्तों ख़राब है, ये बीच वाली। और ये गाइस देखिए, इस पर ये वाली कोने की नहीं चल रही हमारी। तो गाइस बिल्कुल दोस्तों देरी ना करते हुए हम फट्टे को हम चेंज करते फटाफट। तो गाइस ये जो हमारी ख़राब वाली है, इसको ये ख़राब वाली हमारी, ठीक है। अब गाइस की जगह हम नई लगाएंगे, ये वाली की जगह ये नई है हमारी, तो हम नई लगाते हैं। सबको निकाल देते हैं, फेंक देते हैं। ठीक है, इससे वैसे ये हमें ऐसे से लगाना है। ठीक है, इसको हमें ऐसे लगा लेना है। तो चलिएगा, इसको मैं इसकी जो कनेक्शन है वो कर लेता हूँ। दोस्तों में क्या करना है, प्लस माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस, इसके सीरीज में कनेक्शन करने होते हैं। तो मैं कनेक्शन करके फिर आपको उसकी वीडियो दिखाता हूँ। ठीक है गाइस, तो गाइस देखिए, हमें जो गाइस जो पट्टी है हम इसके ऊपर लगाएंगे, रिफ्लेक्टर के ऊपर। क्यों गाइस, जो क्या है इसकी जो कटिंग है गाइस वो अलग है। जो किसी मिस्त्री को उसने जो ये साइड वापसी आया है, उसने जो गाइस की जो पट्टी है वो गलत काट रखी थी। तो गाइस हमें क्या है गाइस, हमें इसके ऊपर से ही इसकी पट्टी को हमें लगाना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, गाइस इससे गाइस कोई प्रॉब्लम है नहीं गाइस। ठीक है, इसको हम लगाते हैं, ठीक है, सही तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है, लगा सकते हैं। और गाइस के दोस्तों, गाइस के जो जितने जो गाइस के कनेक्शन हैं वो सब के सब सीरीज में होंगे। ठीक है, तो चलिए गाइस हम सबको गाइस में हमको सीरीज में कर लेते हैं। ठीक है, इन सब की कनेक्शन सीरीज में कर लेंगे। इनका प्लस आएगा, इनका माइनस आएगा, इनका प्लस आएगा, इनका माइनस आएगा। ठीक है, तो इनको सबके कनेक्शन दोस्तों अलग हमें सीरीज में करने हैं। ठीक है, तो चलिएगा, इसको मैं क्या करते हैं, इसको हम जो कनेक्शन है वो सीरीज में करवाते हैं। ठीक है, फिर आपका इस पर जो हम ऐसे सेट करेंगे इसका। और गाइस हमने देखिए इसके जो हमारे जो गैस के जो कनेक्शन है वो अलग से निकाल लिए हैं, प्लस माइनस, और यहाँ से हम निकाल लेंगे इसको। ठीक है, और फिर इसको हम टेप की सहायता से उसको हम चिपका देंगे। ठीक है, तो पहला गाइस में क्या करते हैं, जो इसमें डबल टेप है, डबल टेप में हम मार लेते हैं इसके अंदर। ठीक है, उसके हिसाब से फिर उसके हिसाब से गाइस को हम करते हैं। तो गाइस के नीचे हम डबल टेप लगाते हैं। तो देखिए गाइस, इसकी ये डबल टेप है, हम ये लगाएंगे जिससे हमारा रिफ्लेक्टर हमारा चिपका रहे। तो गाइस फटाफट होगा, इसको रिफ्लेक्टर लगाते हैं हम इसको डबल टेप। हमारा रिफ्लेक्टर दोस्तों हमारा रिफ्लेक्टर भागे ना, वही इसलिए हम लगा रहे हैं डबल टेप को। ठीक है, देखिए हमें ऐसे इसको लगा देना है डबल टेप।
तो गाइस देखिए मैं इसको लगा दिया है। इसको हम इसको उखाड़ते हैं डबल टेप को सही से, जिसके पीछे टेप डबल टेप है जो है इसकी।